वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। तो दोस्तों आज शालामार बाग आए हूँ मैं, तो फुल रौनकें हैं, किसी से रेट वगैरह नहीं लेंगे, खुद ही मैं अपने आइडिया से आपको चीज़ें बताऊंगा कितने की होनी चाहिए। तो इस बार ही तो आर बाज़ार में बकरियाँ बकरे भी आए हुए हैं, बड़े खूबसूरत। ये बर्बरी ब्रीड है, इनके कान खड़े होते हैं। ये ब्लैक बीतल में है, खूबसूरत बकरा है, बहुत ही अच्छे नकोड़ में है, खूबसूरत सींगों में है, वाइट आइज में है। शौक करें बकरे का। इन सब में से मुझे बस यही एक पसंद आया। इसका रेट पूछ लेते हैं। इसका रेट क्या है भाई? इधर रेट की है? 65,000 रुपया धुंध है। हाँ जी, खूबसूरत है माशाल्लाह, लेकिन कद में थोड़ा सा छोटा रह गया। यही कद इसका तकरीबन 6-7 इंच और होता तो ये लाख से ऊपर का बकरा था इस वक्त। पापा जी कितने की डब्स है? 1300 का पेयर है। कौन सी नस्ल का है ये? अच्छा, ये मियाँ वाली क्रास का है। क्या प्राइस है इसकी? 7,000। भाई पीछे होना भाई। कितने की दे रहे हो? 3,000 की। कितनी माह एज है इसकी? ये नहीं पता, भागती तो नहीं है? छोड़ के देख सकता हूँ, भाग जाएगी? चलो फिर रहने देते हैं। 3,000 की दे रहा भाई मादी, मुनासिब है काफ़ी। तो दोस्तों ये लाहौरी शहराजी हैं, ये तकरीबन 3,000 तक का पेयर मिल जाता है ब्रीडर। ये चेक करें, लगे हैं, बहुत ही खूबसूरत है। तो इनका भी पेयर आपको अगर फैंटेल है, अच्छा है, तो 2500 से 3,000 मिल जाता है। ये उड़ने वाले कबूतर हैं, ये बजीज हैं। ₹700 रुपये का पेयर होगा ये। ये कॉकटेल है। ये भी कॉकटेल है, क्रीमिनो। ये गेंद बजीज है, ये उड़ने वाले कबूतर। ये सील पट्टियाँ हैं, मादी हैं, कुछ ख़ास क्वालिटी की नहीं है। ये टैडी कबूतर है, मोमी नोज में। ये राह है, बजीज हैं ये। चले वो ऐसा कर ले। ये भी उड़ने वाले कबूतर हैं। तो दोस्तों मैं अपनी डेयरी फार्म पे आया हूँ दोस्त के, तो भैंसों की मिल्किंग कर रहे हैं इस वक्त हम। तो मुझे तो नहीं इतनी आती ख़ास कुछ, लेकिन फिर भी थोड़ी बहुत कर लेता हूँ मैं। तो अब ये मेरा दोस्त आ गया मिल्किंग के लिए। ये अच्छे तरीके से कर लेता है। इससे पूछते हैं कि मिल्किंग का तरीका क्या होता है, सही तरीके से कैसे मिल्किंग करते हैं।
भाई व्यूअर्स को आप ज़रा बताएं कि किस तरह भैंस की मिल्किंग करते हैं, तरीका कौन सा होना चाहिए। इधर देखें राशिद भाई, इसको पहले ऐसे पकड़ना, इधर से ऐसे पकड़ कर अच्छा। ऐसे दबाएं, ये देखिए इतनी धार निकलती है ऐसे। तेरी खैर। तो दोस्तों अभी कैमरे को भैंस ने ज़ोर से दुम मारी है, वो उसे अच्छा नहीं लग रहा, हम उसकी वीडियो बना रहे हैं मिल्किंग करते हुए। तो दोस्तों अगर आपको आज का व्लॉग अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो मिलते हैं अपने अगले व्लॉग में एक नई वीडियो के साथ।